हाँ तो देखिए दोस्तों, फिर से आपको एक कबूतर का शौक कराना। भूरा खतन नर है, भूरा खतन बेहतरीन नर है। इसके जैसा इसका एक बच्चा भी निकला है, वो उसका भी शौक कराया जाएगा आगे की वीडियो में आपको। ये देखिए आप, कासनी दुम का है, भूरा खतन नर है। पाँव मोचे पाँव पे भी पड़ेंगे इसके। बेहतरीन कबूतर रहेगा, बच्चे भी रखे हुए हैं। इससे पहले जब बाजरी महाजन का शौक कराया था उसके साथ जोड़ है इसकी।